Hello everyone, let's start with question number 10. It says, explain in what way noise pollution is harmful to humans. तो हमें बताना है रिलेशन ह्यूमंस के रिस्पेक्ट में कि ह्यूमंस को क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है अगर नॉइस पोल्यूशन होती है। सो सबसे पहली प्रॉब्लम जो होती है नॉइस पोल्यूशन से वो हो सकती है कि किसी बंदे को नींद ना आए, लैक ऑफ स्लीप, एंड समवेयर we may found hypertension. In some people we can found hypertension और कभी कभार एंजाइटी होना शुरू हो जाती है, घबराहट होना शुरू हो जाती है। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो नॉइस पोल्यूशन से हो सकती हैं। और भी कुछ प्रॉब्लम होती है डेफनेस से रिलेटेड। डेफनेस मतलब कि सुनाई देना बंद हो जाए, क्योंकि ज्यादातर क्या होता है कि अगर लाउड साउंड से आप एक्सपोज हो जाते हो तो उससे हो सकता है कि आपको टेम्परेरी डेफनेस हो जाए, या उसको हम पार्शियल भी बोलते हैं कि थोड़ी बहुत, और परमानेंट डेफनेस भी हो सकती है अगर आप बहुत ज्यादा लाउड साउंड से एक्सपोज रहते हो। सो दीज आर द प्रॉब्लम्स विच आर रिलेटेड टू नॉइस pollution. So this is the answer for question number 10. Thank you for watching. Have a great day.